हम पार्क में आए हैं। पार्क में देखो, ये पार्क अच्छा है और ये पार्क बहुत अच्छा है। इधर बहुत सारे पेड़ है, देखो ऊंचे ऊंचे पेड़। मैंने अभी यहाँ पर फव्वारा वाला पेड़ देखा, अगर आपने नहीं देखा तो देखो, कितना फव्वारा जैसा लग रहा है। अब आपको पहाड़ दिखाता हूँ, ये गिर गया था इसलिए। चलो अब फिर से दिखाता हूँ, ये रहा पहाड़, दुनिया का ऊंचा पहाड़। बंद